सबसे इम्पोर्टेंट हमारी सेल्फ वर्थ को रीबिल्ड करने में जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो सेट बाउंड्रीज़ है। ठीक है? जब आप हर काम में हाँ बोलने लगते हो, जबकि आपका दिल ना बोलने का दिल कर रहा होता है, आपका दिल कर रहा होता है कि आप ना बोलो, ठीक है? और आप हाँ बोलते हो, तो आप लोगों को ये सिखा रहे होते हो कि मेरी नीड्स इम्पोर्टेंट नहीं है, मैं इम्पोर्टेंट नहीं हूँ, ठीक है? मेरी ज़रूरतें नहीं हैं, ठीक है? आप जो बोलोगे वैसे ही होगा। आप खुद सिखा रहे हो लोगों को। इस तरह आप ओवर जो है वो वर्क होते हो, ओवरलोड होते हो, ठीक है? और इमोशनली एग्ज़ॉस्टेड हो जाते हो और आपकी वैल्यू लोगों की नज़र में बहुत कम होने लगती है। तो इसलिए बहुत इम्पोर्टेंट ये चीज़ है कि आप अपनी सबसे पहले सेट बाउंड्रीज़ को सेट करें, ठीक है? अगर आप हर चीज़ में हाँ बोलते जाएँगे, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो देखें ऑब्वियसली हर बंदा तो आप कोई भी आपका अपना नहीं होता। कोई भी आपका अपना नहीं होता जब तक आप अपने नहीं होते। तो इसलिए जब तक आप अपनी रिस्पेक्ट नहीं करोगे, कोई आपकी रिस्पेक्ट नहीं करेगा। तो सबसे पहले आप खुद अपनी रिस्पेक्ट करो, उसके लिए बाउंड्रीज सेट करो और उसके बाद ही आप लोग दूसरों से रिस्पेक्ट करवा सकते हो, ठीक है? तो देखिए इसके हीलिंग एक्शन आप लोग क्या ले सकते हैं, अपनी जो आपकी कंफर्ट है ना, कभी भी उसके अगेंस्ट मत जाओ। आपकी कंफर्ट बोल रही है ना इस वक्त कि मैं ना बोलूँ, तो ना बोलो, ठीक है? और देखिए आपका अगर ऐसे काम जो आप लोग सिर्फ लोगों को खुश करने के लिए हाँ बोल रहे हो, वो हाँ ना बोलो। वहाँ आप लोगों का अगर दिल कर रहा है ना कि मैं ना बोलूँ, तो ना बोलो। एक बार बोलना सीखो। बहुत स्मॉल लेवल से स्टार्ट करो, लेकिन स्टार्ट तो करो। लेकिन हर बार हाँ मत बोलो कि ठीक है मैं करूँगा, ये भी मैं कर लूँगा, मैं वो भी कर लूँगा। नो, नो बोलना सीखें, ठीक है? नो मतलब कि जब आपका कोई काम नहीं है, ठीक है, वैलिड काम नहीं है, लेकिन और आपने सिर्फ किसी को खुश करने के लिए हाँ बोली है, तो वहाँ पे कोशिश